आज हम आपको सर्दी, खांसी, जुकाम के लिए कुछ आसान घरेलू नुस्खे बताने वाले हैं, जिसके सामग्री हमें हमारे किचन में ही बड़े आसानी से मिल जाती है और जिसे बनाना भी बहुत ही आसान है। और यह रामबाण इलाज है। आप इसे इस तरह बनाकर ज़रूर से ट्राई करें, इसका आपको बहुत ही लाभ प्राप्त होगा। पहला नुस्खा हमारा नाक से पानी गिरने के लिए है। उसके लिए हमने आधा छोटा चम्मच अजवाइन का ले लिया है, 4 लौंग और ये जो कपूर आती है इस तरह, इसमें से हम 2 टिकिया लेंगे। इस तरह इसमें से 2 टिकिया निकाल लें कपूर की। अब हम एक मामजस्ते में लौंग को और अजवाइन को बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है, हल्का कूट लेना है। बस 2 से 4 बार इस तरह कूट लें। अब हम कॉटन का कपड़ा इस तरह एक छोटा सा पीस लेंगे, कपड़ा पतला लें, इसमें इन्हें डालेंगे और इस कपूर को भी हाथों से हल्का सा इस तरह तोड़ते हुए डाल लें। अब हम इसकी पोटली बनाएंगे इस तरह, और आप चाहें तो इसे धागे से भी बांध सकते हैं या फिर इस तरह रबर बैंड से भी बांध सकते हैं। इस तरह एक पोटली तैयार कर लें। अब इसे आप हाथों में थोड़ा सा इस तरह रगड़ें और सूंघें। ये बहती हुई नाक के लिए बहुत ही अच्छा नुस्खा है। 5 मिनट तक आप इसे इस तरह करेंगे तो आपके नाक से पानी बहना बंद हो जाएगा। इस तरह इस पोटली को बनाकर 24 घंटे तक काम में लें। उसके बाद दूसरे दिन फिर से इसी तरह नई पोटली तैयार कर लें। अब दूसरे नुस्खे के लिए हम एक छोटा चम्मच ये कलौंजी लेंगे, काला जीरा या फिर जिसे मंगरेला भी कहते हैं, और उसी तरह एक कॉटन का सूती कपड़ा पतला इस तरह लेंगे। इसमें इस कलौंजी को डालेंगे, इसकी भी पोटली बना लेंगे। इसमें भी आप चाहें तो धागे से बांधें या फिर उसी तरह रबर बैंड से बांध लें। इस तरह बांधकर इसे भी हाथों में इस तरह अच्छे से रगड़ें और सूंघें। ये जब हमें सर्दी होती है तो उसके लिए बहुत ही अच्छा नुस्खा है, बहुत ही रामबाण नुस्खा है। इससे हमें सर्दी में काफ़ी हद तक आराम मिलता है। इस तरह इस पोटली को बनाकर 24 घंटे तक काम में लें। उसके बाद दूसरे दिन फिर से इसी तरह नई पोटली तैयार कर लें। हमारा जब गला बैठ जाता है, आवाज़ नहीं निकलती है, तब उसके लिए इस तरह 1/4 चम्मच दालचीनी का पाउडर लें। अगर आपके पास दालचीनी का पाउडर ना हो तो आप नॉर्मल दालचीनी को लेकर मिक्सी में इसका बारीक पाउडर बना लें। ये कुछ इस तरह का बनके तैयार होता है। इसे हम 1/4 चम्मच लेंगे। अब इसमें हम आधा छोटा चम्मच शहद का मिलाएंगे। इन्हें अच्छी तरह से मिलाएं। इस तरह इन्हें अच्छे से मिलाकर थोड़ा थोड़ा करके चाटें। इससे हमें बहुत जल्दी आराम मिलता है, हमारा गला खुल जाता है। इसे चाटने के बाद कम से कम आधे घंटे तक न कुछ खाएं और न ही कुछ पिए। अब हम चौथा नुस्खा बताएंगे। ये हमारे गले में खराश होती है, खांसी होती है, उसके लिए है। उसके लिए हम ये आधे इंच का टुकड़ा अदरक का लेंगे, इसे छील लेंगे और धो लेंगे। अच्छी तरह से धोएं। अब इन्हें इस तरह काट लें, बारीक बारीक काटें। इस तरह बिल्कुल बारीक बारीक काट लें सारे अदरक को।
इस तरह अदरक को काटकर एक चम्मच या कटोरी लें, उसमें एक छोटा चम्मच घी का गर्म करें। अब इसमें ये कटे हुए अदरक को डालकर अच्छी तरह से भून लें। जब तक अच्छे से ये भून न जाए तब तक इसे चलाते रहें। ये अदरक हल्के भून चुके हैं, ये हल्के हल्के लाल हो चुके हैं। अब गैस को बंद करेंगे, इसे एक कटोरी में निकालेंगे। इसे थोड़ा ठंडा होने दें। अगर आप इसे इसी तरह खा सकें तो बहुत अच्छी बात है, वरना आप हल्का ठंडा होने पे, ज़्यादा ठंडा ना करें, हल्का ही ठंडा करें और उसमें आधा छोटा चम्मच शहद का मिला लें। शहद को इसमें अच्छी तरह से मिलाएं और हल्का सुसुम रहते ही इन्हें खा लें। अदरक को भी पूरा खा लें और ये जो इसमें घी है इसे भी पूरा खा लें। इससे हमें बहुत ही आराम मिलता है खांसी में भी, और हमारे गले में जो खराश होती है उसमें भी काफ़ी आराम मिलता है। अदरक को इस तरह बनाकर रात को खाएं। इसे लगातार 3 दिन खाएं और इसे खाने के बाद न कुछ खाना है और न ही पानी पीना है। सोते वक्त इसे खाएं। ये हमारे चारों घरेलू नुस्खे तैयार हैं। ये बहुत ही कारगर है। साथ ही साथ इसमें लगने वाली सामग्री भी हमें हमारे किचन में ही बड़े आराम से मिल जाती है। इसे तैयार करना भी बहुत ही आसान है। आप इन्हें इस तरह बनाकर इसके लाभ उठा सकते हैं। हम नॉर्मल हाउसवाइफ हैं, हमें बहुत ज़्यादा बातें बनानी नहीं आती है। हमने जो अपनी मम्मी, सास, दादी, नानी से सीखा है वही हम आपके सामने लाते हैं। इस तरह इन्हें बनाकर आप ज़रूर से ट्राई करें, आपको भी इनका बहुत ही लाभ मिलेगा।